السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وفي رواية وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وارزقنا علما رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي برادران اسلام واجب الاحترام بزرگو دوستو اور عزیز ساتھیو لائق احترام ماؤں اور بہنوں سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کے 10 صحابہ کا عنوان جو سلسلہ وار آپ لوگوں کے سامنے پیش خدمت ہے ہر ایک دن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک صحابی کی سیرت مبارکہ آپ لوگوں کے سامنے پیش کرنے کے ساتھ ساتھ فضائل صحابہ کے موضوع پر کچھ نہ کچھ احادیث اور قرآن کی آیتوں سے جو ہمارے لیے نصیحت و موعظت ہے پیش کرنے کی بھی کوشش کروں گا اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرماتا ہے اے لوگو جو ایمان لائے ہو اگر اس دین کو قبول کرنے سے لوگ انکار کرتے مرتد ہو جائیں تو ہم ایسی قوم کو لائیں گے وہ قوم ایسی ہوگی یحبہم ویحبونہ اللہ تبارک و تعالی ان سے محبت رکھے گا اور وہ اللہ تبارک و تعالی سے محبت کرنے والے ہوں گے اعزتن علی المؤمنین اذلتن علی الکافرین مومنوں کے لیے نہایت ہی نرم کافروں کے لیے سخت ولا یخافون لومۃ لائم اور اللہ تبارک و تعالی کے راہ میں کسی ملامت کرنے والے کی ملامت کی کوئی پرواہ نہیں کریں گے اللہ تبارک و تعالی کی راہ میں کوئی انہیں لان تان کرے اس کی کوئی پرواہ نہیں کوئی انہیں پھولوں کا ہار پہنائے اس کی بھی کوئی پرواہ نہیں حرص طمع ہر ایک چیز سے بالکل پاک وہ اصحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہیں جن کے بارے میں اللہ تبارک و تعالی نے اس آیت میں مدح کیا ہے تعریف توصیف کیا ہے کہ یہ وہ لوگ ہوں گے جن سے اللہ تبارک و تعالی محبت رکھتا ہے
और इसी तरह अल्लाह तबारक व तआला से ये मोहब्बत रखते हैं। सही मुस्लिम की रिवायत में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मजलिस में बैठे हुए थे, सहाबा भी यूं ही बैठे हुए थे। अस्हाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं कि अल्लाह के रसूल कभी कभी आसमान की तरफ निगाह उठा दिया करते थे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का यह खुसूसी मामूल था। एक तो कभी कभी वही का इंतजार भी होता था तो अल्लाह के रसूल यूं आसमान की तरफ नजर उठा देते थे, जैसा कि अल्लाह तबारक व तआला बकरा में इरशाद फरमाता है कि कद नरा तकल्लुब वजहिका फिस्समा, ऐ अल्लाह के रसूल आपका चेहरा बार बार जो आसमान की तरफ उठ रहा है उसको हम देख रहे हैं। यानी वही के इंतजार में कभी कभार अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आसमान की तरफ देखा करते थे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आसमान पे नजर डाली, कहा देखते हो तुम ये आसमान को, इनमें चमकने वाले सितारे किस तरह हैं? ये सितारे जब तक रहेंगे आसमान अमन में रहेगा। अन्नुजूम अमनतुन लिस्समा, कितनी प्यारी बात कही है। और साइंसी लिहाज से दरअसल ये नबूवत के दलायल में शुमार होना है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये जो सितारे देख रहे हैं तुम, ये तारों ये झुमगड़ों जो अलग अलग तौर पर चमक रहे हैं, दरअसल ये पूरे आसमान की जीनत है और ये अमानत है। ये जब तक रहेगा आसमान रहेगा, जब सितारे बेनूर हो जाएंगे और चले जाएंगे तो वो वाकई हो जाएगा जो अल्लाह तबारक व तआला ने वादा किया है। यानी ये आड़ बना हुआ खड़ा हुआ है, कौन? ये सितारे आसमान को फटने से। जैसे ही ये सितारे बेनूर हो जाएंगे, चले जाएंगे, गायब हो जाएंगे, तो अल्लाह का वादा भी पूरा हो जाएगा, आसमान फट जाएगा। बेआईनी ही उसी तरह मैं तुम्हारे लिए अमानतुन है, अमानत हूं। मैं भी तुम्हारे जो कुछ अंदर फितने रोनुमा होंगे वो मैं अमानत के तौर पर रुकावट बना हुआ हूं। जब तक मैं तुम्हारे दरमियान रहूंगा अल्लाह तबारक व तआला के फजल और करम से तुम्हारे अंदर कोई शैतानी फितना रोनुमा नहीं होगा, कोई तौर पर कोई तुम्हें बर्बाद ना कर सकेगा। जिस तरह आसमान के लिए सितारे हैं बेआईनी ही उसी तरह सहाबा के लिए मैं हूं। और याद रखो सहाबा मेरे तुम्हारे लिए बेआईनी ही वही दर्जा रखते हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं अमानतदार हूं, मैं रुकावट बना हुआ हूं सहाबा के लिए, और पूरी उम्मत के लिए सहाबा रुकावट बने हुए हैं। जब तक सहाबा रहेंगे तब तक भी कोई फितना रोनुमा नहीं होगा, जब सहाबा सबके सब फौत हो जाएंगे फिर वो कुछ आ जाएगा जो अल्लाह तबारक व तआला ने इस उम्मत के लिए रखा है फितने। हम देखते हैं कि सहाबा जब इस दुनिया से चले गए तो फिर इसके बाद हमारे अंदर जिग्रोह बंदियां बनी, जो जमातें बनी, जो दलालतें हुई, जो कुछ गुमराहियां हुई, वो आज तक मुसलसल बढ़ रहे हैं, कम होने का कोई नामो निशान नहीं है। क्यों? अल्लाह के रसूल ने पहले ही बता दिया था सहाबा आड़ हैं हमारे लिए, अल्लाह के रसूल आड़ हैं सहाबा के लिए। बेआईनी ही उसी तरह जिस तरह सितारे आड़ हैं आसमान के लिए। सही मुस्लिम की रिवायत के मुताबिक ये असहाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब जिंदा थे वो आड़ थे, जब वफात पा गए तो उनकी सीरतें हमारे लिए ईमान को बढ़ाने के सबसे बेहतरीन नुस्खे हैं, सबसे बेहतरीन नुस्खे, एनर्जी टॉनिक ईमान के लिए। असहाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वाकियात, वो असहाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिन्होंने इस्लाम को कबूल किया तो अपना तन मन धन सब कुछ कुर्बान कर दिया अल्लाह तबारक व तआला और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए। एक एक सहाबी की फजीलतों का क्या कहना, आज की जो रौनक जिसके लिए मजलिस सजाई गई है, कौन से सहाबी हैं बड़े ही मशहूर, बड़े ही बुलंद, बड़े ही फजीलत वाले। भाई जो कुछ जगह यहां पर भी है, यहां पर भी है, आने वालों को तकलीफ ना हो। जिनके लिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद जिंदगी में जन्नत की बशारत दे दी थी, ये उन दायरे के अंदर आते हैं, उन अस्हाब के अंदर आते हैं जिनके लिए तारीख के अंदर अशरतुल मुबशरा का खिताब दिया गया है। अशरतुल मुबशरा वो जिनको जिंदगी ही में जन्नत की बशारत दे दी गई है। कल की जो सहाबी की जिंदगी थी
वो भी अशरतुल मुबशरा के अंदर है, तलहा बिन उबैदुल्लाह। आज की जिंदगी जिस सहाबी की जिंदगी हम सुन रहे हैं, ये भी इंशाअल्लाह उसी दायरे के अंदर है, उसी जमात के अंदर है जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जन्नत की बशारत उनको दुनिया ही में दी दी थी। वाकियात, उनके फजाइल, मैं एक वाकिए से इब्तिदा करता हूं। यह खसूसियत किसी और सहाबी ने नहीं पाई है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मरतबा एक गजबे में सात सहाबा के साथ हैं, अपनी कुछ जरूरत के लिए हजरत मुगैरा बिन शौबा खुद रावी हैं इस रिवायत के और इस वाकिए के भी। मुगीरा बिन शोबा कहते हैं कि अल्लाह के रसूल ने मेरे ऊंट पे यूं हाथ मारा तो मैंने समझा कि अल्लाह के रसूल को ऊंट की जरूरत है। फौरी तौर पर मैंने अपने ऊंट को पेश कर दिया। अल्लाह के रसूल ने कहा कि नहीं, मेरे साथ आओ। अल्लाह के रसूल ने मुझे साथ में लिया और दूर चले गए। अल्लाह के रसूल को हाजत थी, हाजत रवा करने के लिए दूर चले गए। फिर इसके बाद जब वापस लौटे, कहा मुगीरा से, क्या तुम्हारा भी कुछ काम है? उन्होंने कहा कि अल्लाह के रसूल नहीं। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनके पास वापस पलट के अपने अपने वो मुस्तकर जहां से छोड़ के गए थे वापस आ रहे थे। यहां क्या हुआ? असल में नमाज का वक्त हो गया, तबूक के बाद का वाकिया है। सहाबा नमाज के इंतजार में खड़े रहे खड़े रहे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देर हो चुकी, देखा कि देर हो रही है, नमाज का वक्त निकलता जा रहा है, नमाज फजर का वक्त तंग होता है। सहाबा ने सोचा कि क्या किया जाए, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इंतजार करेंगे तो वक्त निकल जाएगा, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बगैर अगर नमाज पढ़ेंगे तो किसको इमाम बनाएंगे। अभी ये बात हो रही थी, सहाबा ने इत्तेफाक किया एक सहाबी पर, बड़े ही बुर्दुबार, बड़े ही बेहतरीन सहाबा में बड़े ही मुअज्जस, तमाम सहाबा ने मिलकर उन्हें आगे कर दिया इमामत के लिए। वो आगे बढ़े, रकात बांध लिया, नमाज शुरू हो गई, फजर की एक रकात खत्म भी हो गई। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत मुगीरा से जब वापस लौटे हैं दोनों मिलके, देखा तो एक रकात हो चुकी है फजर की। अल्लाह के रसूल ने देखा तो ये मंजर खुश हो गए, मुस्कुराए। मुगीरा कहते हैं कि मैं फौरन आगे बढ़ा और उस नौजवान साथी को पीछे करने लगा जो इमाम बना था, तो अल्लाह के रसूल ने कहा कि नहीं नहीं छोड़ दो छोड़ दो, हम पीछे नमाज पढ़ेंगे। अल्लाह अकबर, कोई फजीलत है, कोई अंदाजा है इस एहतराम और फजीलत का? कोई अंदाजा कर सकता है कोई बंदा? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि नहीं नहीं छोड़ दो उसको, हम पीछे नमाज पढ़ेंगे। ये वाहिद सहाबी हैं जिनके लिए अल्लाह के रसूल अबू बकर के अलावा, ये वाहिद सहाबी हैं पूरी जिंदगी में जिनके पीछे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक नमाज पढ़ी है, ये वाहिद सहाबी हैं। फिर नमाज खत्म किए, तबकात इब्ने साद की रिवायत के मुताबिक अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हर नबी अपनी जिंदगी में वफात से पहले पहले अपनी उम्मत का मर्द सालेह जो होता है उसके पीछे एक नमाज पढ़ता है। हर नबी अपनी जिंदगी में वफात से पहले पहले अपनी उम्मत का जो मर्द सालेह होता है उसके पीछे एक नमाज पढ़ता है। यह मेरी उम्मत का मर्द सालेह है जिसके पीछे मैंने नमाज पढ़ी है। कौन है पता है? तारीख में अब्दुर्रहमान बिन औफ के नाम से जाने जाते हैं। ये अब्दुर्रहमान बिन औफ अशरतुल मुबशरा, तिर्मिजी की रिवायत के मुताबिक अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अब्दुर्रहमान बिन औफ इन फिल जन्नत, अब्दुर्रहमान बिन औफ जन्नत के अंदर हैं। जिंदगी में बशारत दे दी। अब्दुर्रहमान बिन औफ हमेशा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ रहे हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र, अब्दुर्रहमान बिन औफ की उम्र, दोनों का फासिला 10 साल का फर्क था। 10 आमुल फील को ये पैदा हुए,
अल्लाह के रसूल एक आमुल फील को पैदा हुए सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, 10 आमुल फील को ये पैदा हुए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने उम्र के 40वें साल नबूवत का ऐलान किया। 40 साल में जैसे ही ऐलान हुआ, अबू बकर सिद्दीक लपक के इस्लाम को कबूल किया और हजरत अबू बकर की दावत हजरत अब्दुल रहमान बिन औफ को कबूल इस्लाम की सआदत नसीब हुई। तकरीबन जब ये इस्लाम कबूल किए 30 साल की उम्र के दायरे में थे। वो जमाना जब बंदा अपनी सोच को सुलझा लेता है, संजीदा हो जाता है, अपने कारोबार में, अपनी फैमिली में, अपने खानदान में, अपने लोगों में एक मेयार, एक स्टेटस बनाने के लिए बड़ा संजीदा हो जाता है, सोचता है कि कोई ऐसा काम ना कर दूं। नौजवानी का जोश उस वक्त मांद पड़ता है और बुढ़ापे की संजीदगी की इब्तिदा होती है 30 साल का दौर, जिसमें बंदा सोचता है कि कहीं कोई मुगालता, कोई गलती ना हो जाए, कोई खसारा ना हो जाए, कोई बिजनेस को धचका ना लग जाए, देख देख के कदम रखता है। यही वो जमाना है जो अब्दुर्रहमान बिन औफ ने इस्लाम को कबूल किया है हजरत अबू बकर सिद्दीक की दावत पर। लेकिन जब इस्लाम को कबूल किया था, पता है पूरे मक्के के अंदर बड़े बड़े मालदारों में शुमार हुआ करते थे हजरत अब्दुल रहमान बिन औफ। लेकिन जिन्होंने इस्लाम को कबूल किया है, इस्लाम ने उनको कुर्बानियों के बगैर नहीं छोड़ा है। इन अल्लाह हश्तरा मिनल मुमिनीन अनफुसहुम व अमवालहुम बि अन्न लहुमुल जन्नह युकातिलून फी सबीलिल्लाह फयक्तुलून व युक्तलून वअदन अलैहि हक्कन फित तौरात वल इंजील वल कुरान वमन औफा बिमा बिअहदिहि मिनल्लाह फस्तबशिरू बिबैइकुमुल लजी बाय। अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है हमने मोमिनीन के जानों को और मालों को खरीद लिया है। किन के इवज? जन्नत के इवज खरीद लिया है। करते क्या है? युकातिलून फी सबीलिल्लाह, अल्लाह की राह में लड़ते हैं। फयक्तुलून व युक्तलून, खुद भी मर जाते हैं, खुद भी कत्ल होते हैं। ये नहीं कि सिर्फ मारते, नहीं नहीं, पहले अपने जानों का नजराना पेश करते हैं। ये वो असहाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है जिनकी मदा खुद अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया, अत्ताइबून العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف। कितनी चीजें हैं, कितने औसाफ हैं जो अल्लाह तबारक व तआला ने इन असहाब के लिए इस्तेमाल किया है। अत्ताइबून, तौबा करने वाले हैं, रुजू होने वाले हैं, बार बार पलटने वाले हैं। الحامدون, हमद करने वाले हैं, अल्लाह तबारक व तआला की किबरियाई बयान करने वाले हैं। السائحون, रोजा रखने वाले हैं, हमेशा रोजेदार रहे हैं। अब्दुल रहमान बिन औफ का हाल भी इन्हीं जैसा था, इन्हीं औसाफ के हामिल थे, इतने बड़े मालदार थे। लेकिन अल्लाह के राह में जब इन्होंने कदम रखा, इस्लाम को पूरे शुऊर के साथ कबूल किया, तो कहां पहुंच गए? एक एक पाई को तरसने का भी मुकाम आ गया। ये अब्दुल रहमान बिन औफ जिनका कुबा, जिनका उबा, जिनका रेशम कई कई सौ दीनार के साथ बाहर के मुल्कों से आया करता था, यही अब्दुल रहमान बिन औफ 5 नबूवत में जब हिजरत हबशा के लिए निकलते हैं तो बेसरो सामान होके निकलते हैं। ये वो सहाबी हैं जिन्होंने 5 नबूवत में हबशा की तरफ हिजरत की, फिर वापस पलटे मदीने की तरफ भी हिजरत की 13 नबूवत में। ये सहाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी हमें सबक देती है कि एक इस्लाम कबूल करने के पादाश में इन्होंने क्या क्या मजालिम सहे, क्या क्या कुर्बानियां दी। फिर अपने लिए उन्होंने हमेशा ये मसायब व आलाम को कम समझा जन्नत के मुकाबले में। यह है वो असहाब रसूलुल्लाह, जिंदगियां तो कुर्बान कर दी लेकिन हमेशा कम समझा है जन्नत के मुकाबले में। हमने तो कुछ नहीं किया है, कहीं अल्लाह तबारक व तआला हमें इनाम और इकराम जो दुनिया में दे दिया है कुछ, कहीं इसके एवज जन्नत में मरातिब ना कम कर दे। ये हजरत अब्दुल रहमान बिन औफ का हमेशा का मामूल था, कहा करते थे। अल्लाह तबारक व तआला भी पूछता है जिन्होंने समझ लिया कि कुछ करके बहुत, समझ लिया कि हमें ये कर दिए हमें जन्नत मिल जाएगी, अल्लाह पूछता है, अम हसिब तुम अन तदखुलुल जन्नह, कि तुमने गुमान कर लिया है कि यूं ही जन्नत चले जाओगे तुम। أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون, سورة عنكبوت की पहली आयत। फरमाया कि क्या तुमने ये गुमान कर लिया है कि हम ईमान लाए ये कहते ही हम तुम्हें जन्नत में दाखिल कर देंगे,
तुम्हें हम आजमाएंगे नहीं, हम जरूर आजमाएंगे, हम जरूर तुम्हें मसायब आलाम में मुब्तला करेंगे, देखेंगे कौन सच्चा है जो कहता है कि मैं ईमान लाया, कौन झूठा है। فَلَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ صَدَقُوا وَلَيَعْلَمَنَّ الْكَاذِبِينَ, اللہ یہ جاننا چاہتا ہے, اور اسی کا امتحان اصحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا بڑا بھرپور ہوا تھا ہر معاملے میں۔ اب دیکھیے ہجرت حبشہ کے بعد پہلی ہجرت تو ان کی یہ تھی, پھر آئے, پھر کچھ کمائے, کچھ بنا, لیکن اللہ کے رسول نے حکم دیا کہ اب ہجرت کرنی ہے تمہیں مدینے کی طرف, نکل پڑے پھر مدینہ۔ مدینہ پہنچتے ہیں, کیسے پہنچتے ہیں, ایک پائی ایک پیسہ ان کے پاس نہیں, تن کے کپڑے ہیں بس, وہ عبد الرحمن بن عوف۔ اللہ کے رسول نے فرمایا کہ جنت میں داخل ہونے والے مالدار ترین لوگ جو ہیں میری امت کے, ان کے تم سردار ہو۔ یہ عبد الرحمن بن عوف ہیں, صحابہ میں مالدار ترین, لیکن یہاں حال کیا ہے ہجرت کے بعد, تیرا نبوت کے بعد ایک ہجری کا واقعہ۔ پہنچتے ہیں بے سر و سامان مکہ ہجرت کر کے مدینہ, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دیکھ رہے ہیں صرف ایک حکم پہ میرے صحابہ سب کچھ مکے میں چھوڑ کے مدینہ آ گئے, نہ کوئی گھر, نہ ٹھکانہ, نہ پیسہ, نہ مال, نہ کپڑے, نہ اہل, نہ عیال, کچھ نہیں, سب چھوڑا ہے, بیوی کو چھوڑا, بچوں کو چھوڑا۔ مال تو بندے چھوڑ بھی جاتے ہیں, لیکن بیوی کو چھوڑنا, بچوں کو چھوڑنا, رشتہ داروں کو چھوڑنا, اپنے وطن محبوب کو چھوڑنا, یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے۔ اصحاب رسول اللہ نے ایک حکم پہ بس سب کچھ چھوڑا, پہنچ گئے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دیکھ رہے تھے, مدینہ چھوٹا سا گاؤں, سمجھیے کہ آج کی جو مسجد نبوی ہے, جو لوگ گئے ہیں زیارت کیے ہیں پتہ ہوگا ان کو, آج کی جو وسعت ہے مسجد نبوی کی, میں سمجھتا ہوں کہ اس دور کا کل مدینہ اتنا ہی تھا یا اس سے کچھ بڑا تھا, بس وہ تو ایک گاؤں تھا, آج وہ پورا مدینہ مسجد نبوی کے اندر موجود ہے, اتنی بڑی ہے مسجد نبوی آج, لیکن اس زمانے میں وہ تو ایک گاؤں تھا۔ وہاں کے لوگ تھے انصار, جو سب کچھ اللہ کے رسول پہ قربان کرنے کے لیے تیار بیٹھے تھے, حکم مل جائے, حکم مل جائے۔ اب یہاں کیا ہے, مہاجرین تن کے کپڑے سے آ گئے, کھانے کا انتظام, رہنے کا انتظام۔ کبھی معلوم ہوتا ہے کسی کو اگر اس سے واسطہ پڑا ہو, سمجھ سکتے ہیں کہ دو افراد رہنے کے گھر میں اگر پانچ افراد مہمان بن کے آ جائیں تو کیا ہوگا حال, گھر کے افراد کتنے پریشان ہوتے ہیں۔ دس افراد مل کے آ جائیں اچانک بغیر اطلاع کے آپ کے گھر, کہتے ہیں کہ ہم مہمان ہیں, تو آپ کی کیا حالت ہوگی, کتنے دن صبر کریں گے۔ لیکن یہاں دیکھیے کیسے نثار ہونے کا جذبہ ہے, اسی وجہ سے تو انصار کا لقب ملا ہی نہیں, مدد کرنے والے۔ انصار کا مطلب کیا ہے, مدد کرنے والے۔ مہاجر کا مطلب کیا, ہجرت کر کے جانے والے۔ یہ انصار و مہاجر کا اللہ تبارک و تعالی نے ایسا رشتہ اور ایسی مدح کی ہے, السابقون الاولون من المہاجرین والانصار والذین اتبعوهم باحسان۔ فرمایا کہ تین ہی گروہ ہیں, اسی وجہ سے امام شافعی کہا کرتے تھے تین ہی گروہ ہیں کل مسلمان, اگر ان تینوں گروہ میں سے کوئی نہیں ہے تو وہ مسلمانوں کے اندر بھی نہیں ہے۔ فرمایا کہ السابقون الاولون, سب سے پہلے سبقت کر کے اسلام قبول کرنے والے, من المہاجرین مہاجرین والانصار, اور مہاجرین اور انصار, والذین اتبعوہم باحسان, پھر پورے اخلاص کے ساتھ ان کے اتباع کرنے والے, بس وہ سب کچھ ہم ہیں۔ اتنے ہی گروہ ہیں مسلمانوں کے۔ کوئی کہتا ہے کہ ہمیں صحابہ نہیں چاہیے, کوئی کہتا ہے کہ صحابہ کو کیوں پیروی کرنی ہے, کوئی کہتا ہے کہ صحابہ پہ لان تان کرتا ہے, تو یاد رکھ لیجئے پھر وہ مسلمانوں کے گروہ کے اندر بھی نہیں آتا, مسلمانوں کی جماعت کے اندر بھی نہیں آتا۔ فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالی یہی تین ہیں, سابقون الاولون من المہاجرین والانصار والذین اتبعوهم باحسان۔ تو فرمایا اللہ تبارک و تعالی نے احسان کے ساتھ جو اتباع کرنے والے ہیں ان کے کون ہیں, بعد میں آنے والے پورے مسلمان جنہوں نے صحابہ کو منہج سلف کے طور پر مانا اور صحابہ کی اتباع کی, تو اللہ تبارک و تعالی نے انہی کے اندر ہمیں بھی جوڑ دے گا۔ جنہوں نے انکار کیا, تبرع کیا, جنہوں نے تنگ کیا, جنہوں نے ان پر لان تان کیا, پھر تو کیا ہے وہ مسلمان ہی نہ رہے۔ یہ انصار و مہاجرین کا رشتہ۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یوں کیا, ایک ہجری کے اندر ایک انصاری کو بلاتے, ایک مہاجر کو بلاتے, دونوں کے ہاتھ ملا دیتے, کہتے کہ آج سے تم بھائی بھائی ہو۔ یہ بھائی چارگی, اللہ اکبر,
इतनी बुलंद थी कि सगे भाइयों से भी बढ़ गई थी, सगे भाइयों से भी बढ़ गई थी। हत्ता के इतना ख्याल करने लगे, इतना ख्याल करने लगे, विरासत की तकसीम बंदी भी अगर कोई मुहाजिर अंसार मर जाता तो मुहाजिर के लिए उसकी तकसीम जरूरी थी। लेकिन जब आयत उतरी रिश्तेदारों के लिए तो वो हुक्म मंसूख हो गया। इसी में हजरत अब्दुर्रहमान बिन औफ मुहाजिर हैं, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक अंसार को बुलाया, साद इब्न रबी, कहा कि आज से तुम दोनों भाई भाई हो। बड़े खुश हुए। साद इब्न रबी अब्दुर्रहमान बिन औफ का हाथ पकड़े हैं, घर गए हैं, कुल असासा अपने गुलामों को कहा कि जमा कर दो, सब जमा करके रख दिया गया। साद इब्न रबी ने कहा कि ऐ मेरे भाई, अंसार में मालदार तरीन लोगों में मैं शुमार होता हूं, अब अल्लाह के रसूल ने भी भाई भाई बनाया है, देखो आज से मेरे असासे का कुल में से आधा आधा तुम्हारा है, दो बाग है मेरे लिए, देख लो कौन सा पसंद करते हो वो बाग मैं दे देता हूं, इतना माली असासा है देख लो, ये तमाम का तमाम आधा आधा तुम्हारा, आधा आधा मेरा है, और अल्लाह के फजल से दो बीवियां दे रखी हैं, अभी पर्दे का हुक्म नाजिल नहीं हुआ था, कहा कि देख लो मैं तलाक दे देता हूं, इद्दत के बाद शादी कर लेना। अल्लाह अकबर, ये सारो कुर्बानी का कोई ऐसा नमूना दिखला सकते हैं? मैं चैलेंज करके कहता हूं कि किसी कौम में आदम से लेकर आखिर तक कियामत तक आने वाले जितने कौम है उसके अंदर कोई एक अब्दुर्रहमान पैदा नहीं हुआ, एक साद इब्न रबी पैदा नहीं हुआ है, कोई कौम इसका नमूना नहीं पेश कर सकती है। यहां ये ईसार है, यहां ये कुर्बानी है, लेकिन यहां मुखातब भी तो हम नहीं थे कहने के लिए बड़ा अच्छा जी दे दलो ज्यादा आधा बराबर, अभी जरा ज्यादा दे जी, तो मैं हिजरत करके आया हूं, नहीं क्या बोलने का वास्ते नहीं। अब्दुर्रहमान बिन औफ थे मुखातब में, उन्होंने फरमाया कि बारक अल्लाहु लक, अल्लाह तुम्हारे माल में और बरकत दे और इजाफा करे, अल्लाह तुम्हारे लिए रहमत के दरवाजे और खोल दे, मुझे ये सब कुछ नहीं चाहिए, मुझे सिर्फ इतना बतला दो कि ये बाजार का रास्ता कहां है, नया नया आया हूं मदीना में, मुझे पता नहीं है कहां है, कुछ नहीं चाहिए मुझे, इसका कोई मुआवजा मैं तुमसे लेना भी नहीं चाहता हूं, जो कुछ किया है अल्लाह के लिए किया है। कैसे खुददार सहाबा थे हमारे, कैसे एसार वाले सहाबा थे, कहां नमूने रह गए हैं आज हमारे दरमियान इस तरह की, गए बाजार खाली हाथ, एक पाई नहीं, रास्ता बतला दिया गया। अब्दुर्रहमान बिन औफ चले, खुद रावी हैं कहते हैं कि मैं गया रास्ता बाजार का देखा, फिर जंगल गया, लकड़ियां काटी, फिर अपने खंधे पे रखा, फिर लाया चौराहे पे खड़ा हुआ, उन लकड़ियों को बेचा, अल्लाह के फजल और करम से उसी दिन के शाम अपना खाना और रात का खाना लेके मैं घर पे लौटा। यरूदाद जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सुना तो बरकत की दुआ करती। अब्दुर्रहमान बड़े खुददार हैं, उन्होंने अपने हाथ की कमाई से अपनी जिंदगी का आगाज किया, जबकि सब कुछ होने के बावजूद उनके हाथ में कुछ नहीं था हिजरत के बाद। अल्लाह के रसूल की दुआ और अल्लाह तबारक व तआला का करना यूं हुआ, खुद अब्दुर्रहमान बिन औफ कहते हैं अगर मैं किसी मिट्टी को भी हाथ रख देता तो उसके अंदर से सोना निकल आता, यानी ऐसी बरकत दे दी थी अल्लाह तबारक व तआला ने अब्दुर्रहमान बिन औफ के हाथ में, क्योंकि अल्लाह के रसूल ने बरकत की दुआ कर दी। क्या चाहिए और, कितनी चीजें आज भी मौजूद हैं जिनके नुस्खे में अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि यूं करो बरकत है, यूं करो, हम मानने वाले नहीं हैं, हम तो तलाश करते हैं इन मादी जरियों के, इन मादी जो कुछ जरिए हैं इसके जरिए हम दौलत को बटोरना चाहते हैं। याद रख लीजिए, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिसके लिए बरकत की दुआ कर दी हो, जिन काज के लिए, जिन कामों के लिए अल्लाह के रसूल ने बरकत की दुआ कर दी हो, अगर वो अपना लेते तो अल्लाह तबारक व तआला दुनिया में भी सरखुरू कर देते, आखिरत तो है ही मुत्तकियों के लिए। यहां देखिए अब्दुर्रहमान बिन औफ खाली हाथ एक बरकत की दुआ, खुद कहते हैं कि मिट्टी पे भी हाथ डाल देता तो सोना चांदी बन जाती, बहुत जल्द बहुत बड़े मालदार फिर से बन गए,
एक मरतबा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा कि उनके कपड़े पे जाफरान लगा हुआ, यानी जाफरान एक खुशबू है, और वो खुशबू क्या होती थी, उमूमन देखते हैं ना जी दुल्हा वगैरह बड़ा खुशनुमा भी होते हैं और चेहरा भी फुगा हुआ होता है, अब खास खास इतर भी तो इस्तेमाल करते हैं, देखते ही पहचान लेते कि भाई नौशो है भाई ये बराबर का। तो ऐसा ही इतर भी एक था उस जमाने का जो अमूमन दुल्हा लगाया करते थे। एक मरतबा नमाज के लिए आया अब्दुर्रहमान बिन औफ, अल्लाह के रसूल ने देखा वह इतर लगा हुआ है जाफरान का, पूछा ये क्या है खुशखबरी, कहा कि हां अल्लाह के रसूल मैंने शादी कर ली। फौरी अल्लाह के रसूल ने पूछा कि मेहर क्या दिया, कहा कि अल्लाह के रसूल खजूर की बींज के लेवल का, खजूर की जो बींज गुटली होती है उसके लेवल का सोना दिया है। तो फरमाया अच्छा याद रखो औलीम वलो बिशातिन, अब वलीमा करो खाह एक बकरी ही क्यों ना हो। बड़े सबक आमोज वाकियात हैं, कितनी चीजें हमें समझ आ गई इससे। अब्दुर्रहमान बिन औफ को अल्लाह के रसूल से ज्यादा महबूब तर कौन था बताइए, लेकिन शादी हो रही है खुद अल्लाह के रसूल को पता नहीं है। आज कोई दोस्त अपने दोस्त को ना बुलाए तो क्या कुछ कर देंगे, नहीं जी जाको नहीं बुलाया ना जी, क्या जी तुम्हें दोस्त क्या जी तुम्हें, 10 साल तक ताने देते रहेंगे। और शादी देखिए कितनी सादगी से हुई है, मदीने में ये रह रहे हैं, अल्लाह के रसूल भी पास ही है, शादी हुई पता ही नहीं है। शादी तो यही है असल में, इतनी ही सादगी से अस्हाब रसूलुल्लाह शादियां किया करते थे। अगर इसी तरह का मुआशरे के अंदर रिवाज हो जाए कि रख लीजिए जितनी बेटियां जितनी बहनें मेरी बैठी हुई हैं जहेज के लिए, तैयारी नहीं, बेटी का बाप परेशान हमेशा, क्यों पैसा नहीं, अरे खाए का पैसा हो। इस्लाम में तो उसूल यह है कि दुल्हा परेशान हो मेहर देने के लिए कुछ नहीं है, कभी दुल्हन परेशान नहीं होती, वो तो लेने वाली है, इस्लाम ने तो उसको लेने वाला रखा है, तुम दे के लो, खर्चा इनका नहीं होता, जो नौशो है उसका होता है। हमने बिल्कुल रस्म रिवाज हिंदुओं से लेके पलटा दिया है मामला, ये तैयारी नहीं करना है, असल तो तैयारी इनकी होनी चाहिए। हमने क्या किया, हिंदुओं के रस्म रिवाज को ले लिया, जहेज के नाम पर क्या कुछ नहीं करते हैं, बस बड़े शरीफ जहेज लेते हैं, मैं कहता हूं ना जहेज लेते हैं बड़े शराफत के साथ, शरीफ देखते ही ऐसे हैं कि बड़े बड़े मालदार लोगों से बड़े तवक्कात, बस ये दे दीजिए जी, हमारा क्या है, तुम्हारी बेटी आके रह रही है, अच्छा उनकी बेटी रह रही है तो आपको क्यों जलता है, अभी से वो आए कुछ भी ले जाए कुछ भी ले आए, आप क्यों कहते हैं कि ले आए, जब बेटी ही इस्तेमाल करनी है तो फिर डिमांड कहां का है। अरे अल्लाह के लिए सोचिए, अल्लाह तबारक व तआला ने कितना आसान रखा है। इसी वजह से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब निकाह मुश्किल हो जाएगा तो जिना आम हो जाएगा, है नहीं है, है नहीं है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात कैसे झूठ हो सकती है। फरमाया कि जब निकाह मुश्किल कर दोगे तुम जिना आम हो जाएगा। आज क्या है, जिना आम है, दिन में कितने जिना होते हैं, जिना की राहें आम हैं, शादी करना बड़ी मुश्किल है, बड़ी मुश्किल है। 25,000 कमाता क्या जी, नहीं भाई अब इतना भाई कमाई शुरू ही करा मैं, फिर देखना बनना उसके बाद अम्मा बाबा को खिलाना कहते उसके बाद, अभी उसके बाद का खस्ता कहते, ये वो बातें करता रहता। फिर उसके बाद क्या है, जितना पढ़ाते इन्हों 25 साल इन्हों खर्चा करे तो इन्हें क्या देखते, पूरा ले ले को आना आने वाली 25 साल का खर्चा उसके स्कूल का, उन्हें कॉलेज में पढ़ा सो, उसके बाद डॉक्टर बनाया सो, क्या क्या है कि सब मिला के ले लूंगा, इतना साल खर्चा करा नहीं मैं, पूरा मिला के इनके पास से लूंगा। ये क्या बातें हैं, ये कैसी कैफियतें हैं, अल्लाह तबारक व तआला बचाए। बहुत आसान है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के निकाह, अल्लाह के रसूल के अस्हाब के निकाह हमें दावत देते हैं, बड़ा ही आसान है, बस अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया। बड़ी अहम बात है, याद रख लीजिए, नौजवानों के लिए भी और मां बाप के लिए भी। देखो अगर रिश्ता आए, दीनदारी उसकी सही सलामत हो, सेहत हो,
सिर्फ तुम दौलत के खातिर या किसी और कास्ट के खातिर तुम अगर रिजेक्ट कर दोगे, रोक दोगे, मना कर दोगे रिश्ते को, तो जमीन के अंदर फसाद बर्पा हो जाएगा। तुम्हें रिश्ता है चाहिए, देखो दीनदारी, बस पैसा ना देखो, खूबसूरती ना देखो, दीनदारी देखो, दीन मिल जाए। फरमाया अल्लाह के रसूल ने, अद्दुनिया मताउ, दुनिया बरतने की चीज है, वो खैरु मताउ दुनिया अल मरअतु सालिहा, पूरी दुनिया के अंदर मताउ की हैसियत से बरतने की एक चीज है, बस बरतोगे चले जाओगे यहां से, लेकिन इन तमाम बरतने की चीज के अंदर खैर बेहतरीन तौर पर कोई चीज तुम्हें मिल जाती है जिंदगी में, तो वो क्या है, नेक साले औरत है, बस इससे बेहतर दुनिया के अंदर कोई और चीज नहीं है। सोना चांदी नहीं है, हीरे जवाहरात नहीं है, तुम्हारी जिंदगी को जन्नत बना देने वाली ये साले औरत है, ये मिल जाए तो बस काफी है, वरना सब कुछ होते हुए भी तुम सुकून की तलाश में मारे मारे फिरते रहोगे। कितने लोग हैं जो करोड़ों में शादियां किए लेकिन क्या है, बाद में खुदकुशी कर लिए, बाद में क्या है, जला के मार दिए, बाद में क्या है, तलाक होके घर में आके बैठ गए। कितने वाकियात हैं, वजह क्या बनी, दौलत तो थी, आराम नहीं था, इत्मीनान नहीं था, क्यों, दीन को नहीं देखा। तो यहां देखिए अब्दुल रहमान बिन औफ का मामला, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बिल्कुल महबूब सहाबी हैं, अशरतुल मुबशरा के अंदर आते हैं, अबू बकर उमर उस्मान अली के बाद का इन्हीं का नंबर है, होने के बावजूद भी शादी करते हैं, अल्लाह के रसूल को पता नहीं, और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यह भी नहीं पूछते कि मेरे बगैर कैसे शादी करे, तुम्हें मुझे बुलाए क्या, पीरी मुरीदी का भी किस्सा नहीं, कोई बात नहीं, लेकिन हुक्म समझाया, फरमाया मेहर दिए, हां ये पहली चीज मेहर देना है, ये अहम चीज है, ये दिए हैं नहीं दिए हैं ये पूछा है। दूसरा क्या पूछा, मेहर के मामले में भी आज बड़ी इफरा तफरी है, वो 50 कम 600 का दौर तो गया, लेकिन अब भी क्या करते हैं लोग, बड़ा ही इसके अंदर मुगालता करते हैं, टाल मटोल करते हैं, नहीं सबसे पहले अपनी इस्तेताअत के मुताबिक मेहर दे के शादी करना चाहिए, ये सबसे अफजल मुकाम है। फिर फरमाया औलिम वलो भी शादी, वलीमा करो, खाह एक बकरी ही क्यों ना हो। अब एक नया ट्रेंड निकला है वलीमे में, क्या करते हो, आरस वाले नौशो वाले मिल जाते, कहते आधा आधा तुम्हें 50 में 50 डाल लेते, कहते वलीमा भी कर लेते हैं, खाना भी खा लेते हैं, कहते कितनी राहें कैसे कैसे निकाल लेते हैं आसानियों के लिए। हमें जो कुछ मिलता है हदीस के जरिए हमें वो कहना है। यहां देखिए अल्लाह के रसूल ने नौशा जो है उससे खिताब किया, तुम करो खाह तुम्हारे पास एक बकरी ही क्यों ना, करना तुम्हारी जिम्मेदारी है, जिम्मेदारी तुम्हारी है, ये वलीमा है। औरत वालों पे कोई जिम्मेदारी नहीं है खाने की या खिलाने की, ना उनका खुशी का मौका होता है, वो तो गम का है कि 25 साल 19 साल 18 साल बाप अपने लखते जिगर को सब कुछ समझ के पाला, अपना खून पसीना ये किया, फिर पूला पाल पोस के बड़ा करके पूरे तौर पर सजा कर तुम्हें तोहफे में दे देता है, उसको क्या खुशी का मौका है कि वो खिलाए। ये तो बाप के लिए गम का मौका है कि अपनी बेटी को उठा के दे रहा है, तुम्हें खुशी का मौका है कि तुम अपने घर को आबाद कर रहे हो, तुम पे हक है कि तुम खिलाओ, ये इस्लाम का उसूल है। उमूमन क्या करते हैं लोग पता है, निक्के के दावत बड़े बढ़ते रहते, क्या निक्के को आ जाओ भाई, निक्के को आ जाओ, वली में होगा वो मखसूस लोगों के वास्ते भाई, वो 25 लोगों को बुलाओ करा लेते, इनका ना इनका होता मखसूस हो जाता हो फौरन, दूसरों का है तो सबको खिलाते जो, सबके लिए आम दावत कहते निक्के की, वलीमा ने मखसूस। याद रख लीजिए ये सब ढकोसलेबाजियां हैं, जवाब देना पड़ेगा। हां मखसूस लोगों को वलीमा करते हैं तो कर सकते हैं ये और बात है, लेकिन निक्के के लिए क्यों फराग हो जाते हैं दूसरों के पैसे के लिए। तो याद रख लीजिए ये सबक हैं अब्दुल रहमान बिन औफ की जिंदगी के अंदर। अब आइए आगे चलें, बदर का वाकिया है। अब्दुल रहमान बिन औफ कहते हैं कि जैसे ही सफें सजी, दो बदो मुकाबला, इस्लाम का सबसे पहला मारका, हक व बातिल का सबसे बड़ा मारका, इधर 313 उधर 1000 के मुकाबला, और वो तलवारों से लेस ढाले मौजूद हैं, सवारियां मौजूद हैं, मुसलमानों के पास कुल 2 घोड़े, कुल 2 घोड़े, किसी के पास ढाल है तो तलवार नहीं है,
तलवार है तो ढाल नहीं है, यह हालत है सफे सजी। अब्दुर्रहमान बिन औफ कहते हैं कि मैं यूं अपने बाएं तरफ देखा तो एक छोटा लड़का है, फिर यूं देखा तो भी छोटा लड़का है। मैं तो अपने दिल में कहा कि अरे भाई ये क्या हुआ, बड़े बड़े लोगों के साथ खड़ा रहूं तो कुछ भी हो सपोर्ट भी तो मिले मुझे, लेकिन ये क्या देख रहा हूं कि यहां पर भी एक छोटा बच्चा, यहां पर भी एक छोटा बच्चा, किनके दरमियान आके मैं खड़ गया। अभी ये सोच रहा था कि अब्दुर्रहमान बिन औफ कहते हैं कि वो बच्चा, जो छोटे छोटे दो बच्चे दाएं बाएं थे, उनमें से एक पुकारा चचा जान, पलट के देखा, पूछा क्या है, कहा कि चचा जान आप अबू जहल को जानते हैं। मैं ठिठका, मैंने पूछा कि अबू जहल से क्या काम है, पता है तुम्हें अबू जहल कौन है? अरे मक्के के बड़े बड़े सरदारों में से एक सरदार है, उससे तुम्हारा क्या लेना देना है? बच्चे ने कहा कि नहीं नहीं नहीं, असल में पूछता इस वजह से हूं कि मैंने सुना है कि उसने हमारे नबी को गाली दी है, छोटा बच्चा है, 16-17 साल का नौजवान, अभी कदम रख रहा है नौजवानी के अंदर। क्या इश्क है देखिए, क्या मोहब्बत है अपने रसूल से देखिए। इन उम्रों के अंदर तो हम तो क्या हैं, इस्लाम के नाम से भी वाकिफ नहीं है। हमारे ये दौर तो 19 साल 20 साल तक तो हम सिर्फ क्या है, खेल क्रिकेट में होते हैं, क्रिकेट में बस, वो मैच कब हुई, ये मैच कब हुई, कौन किस में जीता, फिर उसके बाद के एक 5 साल सिनेमा में होते हैं, वो कहाँ है ये कहाँ है, उसके बाद के एक 5 साल कुछ और शादी ब्याह के मसले में हो जाते हैं। ये तो हमारे अपने मामूलात है ना। अस्हाबे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम देखिए, माद और मुआविज़ का वाकिया है, दोनों नौजवान छोटे से बच्चे, बस उन्होंने मदीने में सुना अपने मां के जरिए, मदीने में सुना अस्हाबे रसूलुल्लाह के जरिए, ये बदबख्त तरीन शख्स अल्लाह के रसूल को गालियां देता है, तो कैसा शौक कैसा जज्बा उभरा है देखिए। अब आ गए हैं अपने एड़ियों के बल बड़े हो के अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास, किसी भी तरह अपने आप को मनवा के शामिल हो गए गजबे के अंदर। अब्दुर्रहमान बिन औफ से पूछ रहे हैं कि अब बताइए अब्दुर्रहमान बिन औफ, अरे चचा जान कि अबू जहल कौन हुआ करता है, सिर्फ नाम से वाकिफ है, हुलिये से वाकिफ नहीं है, उसके इस्तेताद से वाकिफ नहीं है, उसका जो कुछ रौब दबदबा है इससे वाकिफ नहीं है, लेकिन जोश है जज्बा है। अब्दुर्रहमान बिन औफ कहते हैं कि मैंने अपने दिल में सोचा इन बच्चों से अबू जहल का क्या बिगड़ेगा, ऐसे ही नजर दौड़ा रहा था कि देखा कि अपने फौज को वो भी दुरुस्त करने के लिए घोड़े पर सवार सामने से आ रहा है। मैंने यूं इशारा करके देखा कि यह रहा तुम्हारा शिकार, यह है फला है जो आ रहा है, अबू जहल सामने। अभी यह बात खत्म नहीं हुई कि बाएं तरफ जो था उसने भी पूछा कि चचा जान अबू जहल कौन है। मैंने कहा कि लो ये सामने से जो आ रहा है। अब्दुर्रहमान बिन औफ कहते हैं कि अभी मेरी बात खत्म भी नहीं हुई थी कि दोनों ने चील की तरह झपटा और अबू जहल पे हमला कर दिया। कौन अबू जहल, जिनके लिए अल्लाह के रसूल ने फरमाया था कि यह इस उम्मत का फिरौन है। हाँ, पूरा काफिला तो इसी के अंडर में आया था, यही तो सरदार था, लेकिन मौत कैसे लिखा था इन दो सरफरोशों के हाथों, जिन्होंने सिर्फ अपने कानों से सुना कि इसने गाली दी है, तो फिर उसी दिन ठान लिया कि हम कत्ल करेंगे। अब्दुर्रहमान बिन औफ कहते हैं कि जब मैंने देखा कि ये लोग चील की तरह झपटे हैं और एक ने हमला कर दिया है और दूसरे ने हमले के लिए तलवार उठाई है और वो घोड़े से गिर पड़ा है, तो मैंने कहा कि मेरे से भी तो बहुत दूर निकले ये लोग, मैं सोच रहा था कि छोटे बच्चे खड़े हुए हैं, ये तो तमाम लोगों से बहुत दूर निकले हैं। ये हैं अस्हाबे रसूलुल्लाह के नौजवान साथियां, कैसे कैसे हमारे लिए ललकार रहे हैं हमारे ईमान को। सोने वालों जाग जाओ। अब आगे बढ़िए। अब्दुर्रहमान बिन औफ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथी बदर में, उहद में, कहते हैं कुल तलवार के 15 जख्म लगे थे उहद में हजरत अब्दुर्रहमान बिन औफ को, और दो दंदाने मुबारक उनके भी शहीद हो गए थे, लेकिन कहते हैं कि जब दांत थे उस वक्त अब्दुर्रहमान इतने खूबसूरत नहीं थे, जब दांत शहीद हो चुके थे उतने ज्यादा खूबसूरत हो गए थे। अल्लाह की राह में शहीद हुए थे वो दांत भी बड़े बाबरकत दांत हैं। एक मरतबा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तलवार चलाई थी,
उसी असना में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अंगली कट गई, अंगली, अल्लाह के रसूल की अंगली मुबारक शहीद हुई है। अल्लाह के रसूल ने उस अंगली को खिताब करके कहा कि ऐ अंगली, तू एक अंगली है जो अल्लाह के राह में कटी है, ये दरअसल मेरे लिए सआदत है, मैं तो खुद शहीद होना चाहता हूं। एक चीज अल्लाह तबारक व तआला के राह में अगर हो जाए तो ये सआदत है। बदर हो के उहद, खंदक हो, हुदैबिया हो, तमाम में अब्दुर्रहमान बिन औफ साथी बने हैं। फिर आगे चलिए, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात तक तो ये सहाबा में बड़े बड़े मालदार सहाबा में शुमार होते थे। अल्लाह के रसूल ने कहा अपनी बीवियों से, मेरे बाद तुम लोगों की निगरानी माली तौर पर करने वाले वही लोग होंगे जो सालेह तरीन होंगे, क्योंकि अल्लाह के रसूल ने अपने लिए कोई माल जमा नहीं किया। आप हैरान होंगे, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्लाम का हर हुक्म सबसे पहले खुद अमल करने वाले थे, लेकिन कभी इतना माल जमा ही नहीं हुआ कि ज़कात निकाल दें, यह हुक्म नहीं हुआ अल्लाह के रसूल को। अल्लाह के रसूल को इतना माल जमा ही नहीं हुआ कि ज़कात निकालते। अल्लाह के रसूल ने अपना कोई माल जमा नहीं किया। अल्लाह के रसूल ने कहा अपने अजवाज से, बाद में तुम्हारे बारे में मुझे खदशा है, लेकिन तुम्हारे लिए वही लोग तवज्जा देंगे जो सालेह तरीन लोग हैं। अल्लाह के रसूल की वफात के बाद सबसे ज्यादा उम्महातुल मुमिनीन को सपोर्ट करने वाले हजरत आयशा रिवायत करती हैं कि 40,000 दिरहम का एक बाग उन्होंने अता कर दिया था अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अजवाज के लिए, मुख्तस कर दिया था। इसीलिए हजरत आयशा कहा करती थी उनके बेटे से, मोहम्मद से, कि तुम्हारे बाप ने इतना बड़ा ईसार किया है कि मैं दुआ करती हूं कि अल्लाह तबारक व तआला अब्दुर्रहमान को चश्मे सलसबील जो जन्नत का है वहां से उनको पिलाए। उन्होंने बिल्कुल बेनियाज कर दिया अजवाज मुताखरात को अपने तरफ से अता करके। एक मरतबा रात का मौका है, बिल्कुल पूरा मदीना आवाजों से गूंज उठा। हजरत आयशा ने पूछा कि यह क्या बात है कि रात के मौके पर पूरा मदीना चहल पहल हो गया है। कहा कि अब्दुर्रहमान बिन औफ का काफिला आया हुआ है। कितने हैं? 700 ऊंटों पे लदा हुआ माल शाम से आया है। मदीना कुल का कुल जलथल हो गया है, पूरे रास्ते सिर्फ इन्हीं के ऊंट पड़े हुए हैं, इतना माल, इतना माल आया है। हजरत आयशा ने कहा अब्दुर्रहमान के बारे में अल्लाह के रसूल ने एक मरतबा यूं भी कहा है कि अब्दुर्रहमान अपने माल की वजह से सबसे आखिरी में जन्नत में जाएंगे। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। सहाबी हैं, माल है ना, मालदारों के लिए बड़ा फितरा है, माल मामूली नहीं है, गौर से सुन लें, मालदारों के लिए बड़ा फितना है, डरते रहना है। एक मरतबा अल्लाह के रसूल ने हजरत अब्दुर्रहमान बिन औफ को बुलाया, कहा कि अब्दुर्रहमान माल बहुत ज्यादा है तुम्हारे पास। कहा कि अल्लाह के रसूल मैं इत्तफाक भी तो करता हूं। कहा कि नहीं, तुम मुख्तस अपने लिए कुछ रख के सब इन्फाक कर दो। कहा कि अल्लाह के रसूल हां मैं कर देता हूं यही काम। निकल गए, अभी दूर जा ही रहे थे, फिर बुलाया अल्लाह के रसूल ने, पलट के आए, पूछा अल्लाह के रसूल क्या? कहा कि जिब्राइल ने अभी अभी मुझे इतला दी है कि तुम ऐसा करने की जरूरत नहीं, लेकिन ऐसा करना है। क्या करना है? कहा कि देखो, मेहमानों की बड़ी इज्जत और तकरीम करना, अपने माल से मेहमानों को बड़ा खिलाना, मिस्कीनों पर बेजरी खर्च करना, अपने माल से मिस्कीनों को अता करते रहना, फकीरों मोहताजों को अता करना अपने ऊपर लाजिम कर लेना, फिर तो अल्लाह तबारक व तआला तुम्हें माल होने के बावजूद भी बख्श देगा। ये मालदारों के लिए नुस्खा है कि लोगों देखो, माल है तो सबसे पहले हक़ुल लिस्साइल वल महरूम, हक है। ये तुम्हारा सिर्फ माल नहीं है, ये अल्लाह का अता करदा माल है, इसमें हक है। हर पूछने वाले का हक है, हर साइल का हक है, हर महरूम का हक है। अता करोगे तो बच जाओगे, वरना वही माल तुम्हारे लिए फितना बन जाएगा। तो इसी वजह से यहां पर जब हजरत आयशा की जबान से ये निकला, उन्हें पहुंचा गया, ये बात पहुंची, फौरन भागते हुए आए, कहा कि अम्मा जान आप गवाह रहिए, ये 700 ऊंट लदा हुआ माल, इसके अंदर जो कुछ है पूरा पूरा अल्लाह की राह में दे देता हूं, एक पैसा मैं अपने घर नहीं ले जाऊंगा।
मदीने के तमाम गरीबों में ये 700 ऊंट का माल बांट दीजिए और 700 ऊंट भी मैं कुर्बान कर देता हूं। इतना सब कुछ होने के बावजूद कैसी जिंदगी गुजारा करते थे, वक्त कम है, कई और वाकियात हैं, कैसी जिंदगी गुजारा करते थे। अब्दुल रहमान बिन औफ रोजा रखने वाले, नमाजें पढ़ने वाले, तहज्जुद गुजार। एक मर्तबा दिन भर रोजा रखा, दिन भर रोजा रखा, इफ्तार के लिए रोटी का शोरबा और गोश्त मिला हुआ उनके सामने गुलामों ने पेश किया। अब्दुल रहमान बिन औफ पूरा दिन रोजा रखा है, इफ्तार के लिए पेश किया गया खाना है, यूं देखा अलग बैठ गए, जार जार रोने लगी। गुलाम घर के लोग परेशान हो गए, कहा कि क्या हुआ अब्दुल रहमान, इफ्तार नहीं कर लेते? कहा कि नहीं, मैं इस खाने को देख के सोच में पड़ गया हूं कि मुसाब मेरे से बेहतर थे। मुसाब बिन उमैर पता है कौन है, बड़े मालदार साहबी, आएगी जिंदगी कभी इंशाअल्लाह। कहा कि मुसाब मुझसे बेहतर थे, लेकिन जब वो शहीद हुए गज़वे उहद में, तन ढांकने के लिए, कफन बनाने के लिए कपड़ा नहीं था, पांव ढांपा जाता तो सर खुल जाता, सर ढांपा जाता तो पांव खुल जाते। इसी हालत में अल्लाह के रसूल ने हुक्म दिया कि सर को ढांप दो, पांव को घास से ढांप के दफना दो। उनको सिर्फ दफनाने की चादर नहीं मिली, आज मेरे लिए इतना सब कुछ है, कहीं अल्लाह मुझे इसका इनाम यही दुनिया में दे के जन्नत में तो मर्तबे नहीं कम कर रहा है। इससे मैं डर रहा हूं, इससे मैं डर रहा हूं, इससे मैं रो रहा हूं। कहा अब्दुल रहमान बिन औफ ने, फिर कहते हैं कि इसके बाद ना उन्होंने खाना खाया ना आराम किया, रोते रहे रोते रहे रोते रहे। इसी तरह एक मर्तबा बैठे हुए थे, उनके सामने शहद मिला हुआ पानी पेश किया गया, खाना पेश किया गया, बड़ी सख्त भूख में आए थे। जैसे ही देखा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दौर याद आया, कहा कि ले जाओ हटाओ, मुझे खाना नहीं चाहिए। परेशान हो गए, पूछा गया क्या हुआ अब्दुल रहमान, कहा कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मैंने जिंदगी गुजारी है, कभी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शहद मिला हुआ पानी नहीं पिया है, कभी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शोरबे के साथ रोटी नहीं खाई है, कभी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुसलसल दो दिन मुसलसल खाना नहीं खाया है, मैं कैसे अब खा सकता हूं, कहीं ये नियामतें अल्लाह दे के मेरे दर्जात तो घटा नहीं रहा है। ये अब्दुल रहमान बिन औफ जिनके लिए अल्लाह तबारक व तआला ने अपने हबीब के जरिए जन्नत की खुशखबरी दे दी थी, ये उनका किरदार है। माल दौलत के अंबार होने के बावजूद भी अल्लाह के रास्ते में लुटा देने वाले हैं, लेकिन तकवे की हैसियत से कहां पहुंचे हुए हैं देखिए। इनकी जिंदगियां क्या हमारे लिए नमूना नहीं है? क्या इनके वाकियात सुनने के बाद भी हमारे दिलों के अंदर कोई इनकलाब नहीं होता है? तो फिर तो अल्लाह तबारक व तआला ही मुहाफिज है। याद रख लीजिए, ये अस्हाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की यही जिंदगियां थी जिन्होंने इस्लाम को ऐसे फैलाया कि दावती नमूने हमें जो मिलते हैं वो सिर्फ और सिर्फ खलफाए राशिदीन की 30 साल मुद्दत के अंदर पौनी दुनिया तक इस्लाम छा गया। कौन सी दावत थी? तलवार से फैला? नहीं, ये तो मुस्तशरिकीन की बात है, ये तो दुश्मनान इस्लाम की बात है। किससे फैला? यही तकवा था, यही अखलाक थे, जो देखता गिरविदा हो जाता। इतना माल पड़ा हुआ है, रातों में गिड़गिड़ा रहे हैं। इसी वजह से हिरकुल के पास जब वो शिकस्त पे शिकस्त खाता चला गया तो अपने बिल्कुल मुसाहिब जो वजीर खास था उसको बुलाया, पूछा ये क्या बात है कि ये बद्दू, ये सहरा नशीन जिनको ना लिखना आता, न पढ़ना, न तालीम, न तमद्दुन, न फौज, न कुछ, ये इतना जल्दी हम पे छा गए और हमारी फौज सदियों के अंदर सदियों के अंदर सदियों के अंदर पूरे तौर पर तजुर्बे कार होते चले आ रही है, लेकिन शिकस्त पे शिकस्त खा रही है, क्या वजह है जरा मुझे बतला दो। तो मुसाहिब वो वजीर हिरकुल से कहने लगा, जान की अमान पाऊं तो अर्ज कर दूं, आप मुझे कत्ल ना करेंगे ये वादा कर ले तो मैं सही सही अर्ज कर दे रहा हूं। हिरकुल ने कहा कि हां कहो, जान की अमान है। कहा कि ऐ बादशाह, हमारी कौम हमारी फौज तो वो है जो दिन भर बेइंसाफी करती है और रात में शराब पी के बेसुध हो जाती है,
यहां मुकाबला जिनसे है वो तो दिन भर सबसे बड़े बहादुर नजर आते हैं, रात में सबसे बड़े अल्लाह वाले नजर आते हैं। वो तो अपनी रातें नमाजों में गुजारा करते हैं, अपने दिन रोजों में गुजारा करते हैं। यही तो वजह थी जो इतना जल्दी इस्लाम छा गया। यह अब्दुर्रहमान बिन औफ जो पूरी जिंदगी अल्लाह के रसूल की इताअत में गुजारते हुए जन्नतुल बकी में मदफून हुए हैं 32 हिजरी के अंदर, जबकि उनकी उम्र 75 साल थी, 70 पर 5 साल जब वफात पाई, उस वक्त करोड़ों का माल और जायदाद तरके में छोड़ा है। मैंने बताया ना अल्लाह की राह में कितना खर्च करेंगे अल्लाह उतना ही देता चला जाएगा। कल की जिंदगी भी उसके लिए नमूना थी, आज की जिंदगी भी उसके लिए नमूना है। सबसे ज्यादा सखावत करने वाला सहाबी है, लेकिन फिर भी अल्लाह ने ऐसा माल दिया, ऐसा माल दिया, बढ़ता ही चला गया। माना का सदकतों में माल, सदका देने से माल कम नहीं होता, यह अपने हबीब की हदीस है। तो याद रख लीजिए, ये हैं वो अब्दुर्रहमान बिन औफ जिनकी जिंदगी का नमूना आज हमारे लिए था। हदा वबिल्लाहि तौफीक सल्लल्लाहु वसल्लम अला नबीना मुहम्मद अस्अलुल्लाह ली वलकुम वलिसाइलिल मुस्लिमीन मिन कुल्ली ذنب فاستغفروا انه هو الغفور الرحيم سبحان الله وبحمده سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك زندگی میں یا رب سر بندگی عطا کر مجھے زندگی میں یا رب سر بندگی عطا کر میرے دل کی بے حسی کو غم عاشقی عطا کر مجھے زندگی میں یا رب سر بندگی عطا کر میرے دل کی بے حسی کو غم عاشقی عطا کر مجھے زندگی میں یا رب تیرے درد کی چمک ہو تیری یاد کی کسک ہو میرے دل کی دھڑکنوں کو نئی بے کلی عطا کر جو تجھی سے لو لگا دے جو مجھے میرا پتا دے میرے عہد کی زباں میں مجھے گمرہی عطا کر جو دلوں میں نور کر دے وہی روشنی عطا کر میری زندگی میں یا رب